बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम क्लास फिफ्थ। आई होप यू ऑल आर फाइन एंड वेल। अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम फाइन टू। एंड आई होप ऑल्सो होप दैट यू ऑल हैव इंजॉयड योर ईद हॉलीडेज। सो नाउ बैक टू वर्क। नाउ टुडे वी आर गोइंग टू डिलीवर आवर 12th लेक्चर ऑफ इंग्लिश। सो लेट्स रीस्टार्ट एंड लेट्स ट्राई टू फिनिश द एक्सरसाइज टुडे। Now, page 31, this is revision of the last three units that we have done. Now, so today we will do the revision of all the nouns that we have done in the previous exercises of the previous units, okay? Now, unit 1 to 3 revision. Number A, decide whether the underlined nouns are countable or uncountable. So uncountable and unknown, countable or uncountable nouns we have done in the previous exercises, and also I have explained it to you. So today we will do the exercise, revise all these exercises. So the first one is the children are playing in the garden. Now, in the sentence, children is noun. So, you have to identify whether the word children is countable or uncountable. Now, easily we can say that children is countable noun. We can count the children playing in the garden, so it is countable noun. The second one is I don't like milk. So I told you or explained it to you that all the liquid things are uncountable nouns. Liquid things जो है वो count नहीं हो सकती, वो हम किसी container में डाल के, किसी glass में, किसी cup में, किसी बॉल में, तो उसमें हम डाल के हम कह सकते हैं कि a cup of milk, two cups of milk और three cups of milk, और we can say a glass of milk, so two glasses of milk, but we can't say milks, 10 milks or 2 milks or 3 milks, okay? So I don't like milk. Milk जो है वो uncountable noun है, हम count नहीं कर सकते milk को क्योंकि this is a liquid thing. The third one is there are a lot of windows in our classroom. Windows जो है वो countable है, easily you can count windows in your home, in your school, in your class, okay? Now I bought 3 bottles of water. I bought 3 bottles of water. See यहाँ पे है कि bottles of water, two bottles of water, glasses of water, jug of water, हम कह सकते हैं cup of water, लेकिन हम नहीं कर सकते कि I bought 3 waters, I bought 2 waters. We also we always measure, हम हमेशा नापते हैं liquid चीज़ों को किसी container में डाल के, और उसको ऐसे ही हम measure करते हैं. So uncountable noun है water. Now we need some glue to fix this vase. Glue भी same जो है वो uncountable noun है, हम ऐसी चीज़ों को, glue है, gold है, silver है, water है, हम ऐसी चीज़ों को count नहीं कर सकते. तो ग्लू जो है वो भी अनकाउंटेबल नाउन है. वी से सम ग्लू और स्टिक ऑफ ग्लू, वी नीड सम ग्लू टू फिक्स दिस वेज, सो अनकाउंटेबल नाउन है ग्लू. नंबर बी एक्सरसाइज इज रीड द सेंटेंसेस बिलो फॉर ईच अंडरलाइन वर्ड डिटरमिन इफ इट इज ए कंक्रीट और एब्स्ट्रैक्ट नाउन. नाउ अल्हम्दुलिल्लाह, सॉरी. नाउ For each underlined word, determine if it is a concrete or abstract noun. अब underlined words जो है वो now for each underlined word, determine if it is a concrete or abstract noun. Okay, now I'm sorry. There are 3 kittens in the basket. Concrete nouns वो nouns होते हैं, मैंने आपको एक बार समझाया, दो तीन दफ़ा हमने पीछे एक्सरसाइज में एक्सप्लेन किया और आपको बताया मैंने. नाउ जो चीज़ें हम, द थिंग्स विच वी कैन फील और टच आर कॉल्ड कंक्रीट नाउन्स. 3 किटन्स इन द बास्केट, देयर आर 3 किटन्स इन द बास्केट. नाउ जो चीज़ें हम जो है फील कर सकती हैं, हम टच कर सकते हैं, एंड सी विच वी कैन सी एंड टच, वो कंक्रीट होती है. और जो चीज़ें हम फील करते हैं विच वी कांट सी एंड टच बट वी ओनली सी, सो दे आर कॉल्ड एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स. ओके, नाउ
देर आर थ्री किटन्स इन द बास्केट. सो किटन्स जो है वो कंक्रीट है. वी कैन सी, वी कैन टच द किटन्स. सो वो कंक्रीट नाउन्स है. द होल क्लास, सेकेंड सेंटेंस इज द होल क्लास विश्ड मी लक फॉर द गेम. नाउ लक जो है वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन है. लक इज एब्स्ट्रैक्ट नाउन. वी कांट सी एंड वी कांट टच लक. सो लक इस तरह के वर्ड्स जो होते हैं ये आइडियाज़ होते हैं. लक, हैप्पीनेस और सैडनेस, और वी कैन से लव और हैट्रेड. सो ये जो है ये एब्स्ट्रैक्ट होते हैं, इमेजिनरी होते हैं. नाउ लक इज़ एब्स्ट्रैक्ट नाउन. द थर्ड वन इज़ वी सेट एंड डिस्कस्ड आइडियाज़ टू डेकोरेट द रूम. सो आइडियाज़ जो है वो भी मतलब हम देख नहीं सकते. हम जो कहते हैं ना आइडिया है, आई हैव एन आइडिया इन माई माइंड, तो वी कांट सी आइडियाज़. सो आइडिया जो है वो एब्स्ट्रैक्ट नाउन है. द फोर्थ सेंटेंस इज फादर सेंटेंस इज फादर फेल एस्लीप ऑन द बेड लास्ट नाइट आफ्टर वर्क. सो बेड जो है वो आपका कंक्रीट है. यू कैन सी, यू कैन टच द बेड, यू कैन काउंट द बेड. सो दैट इज कॉल्ड कंक्रीट नाउन. बेड जो है वो आपका कंक्रीट नाउन है. नाउ गुड. एक्सरसाइज सी इज पुट इन मच और मैनी. ये भी हमने किया था. नाउ यहाँ पे आप लोगों ने सेंटेंसेस में मच और मैनी जो है ये मिसिंग एरियाज में लगाना है. द फर्स्ट वन इज डिड यू बाई डैश फूड. फूड जो है उसमें सब कुछ आ जाता है, और वो मतलब उसमें फ्लोर और राइस एंड सॉल्ट एंड टी एंड ईच एंड एवरीथिंग एंड वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स एक्सेट्रा. सो ये अनकाउंटेबल नाउन हुआ यहाँ पे. वर्ड फूड जो है ये अनकाउंटेबल नाउन है. सो डिड यू बाय मच फूड. नाउ जहाँ पे अनकाउंटेबल नाउन हो वहाँ पे मच लगाएं. जहाँ पे काउंटेबल नाउन हो, नाउन जहाँ पे काउंटेबल हो वहाँ मैनी लगाएं. ठीक है. डिड यू बाय मच फूड. नाउ द बी वन इज़ देयर आरेंट मैनी होटल्स इन दिस टाउन. मतलब इस टाउन में चाहे हज़ारों होटल्स हैं लेकिन काउंटेबल है. द वर्ड होटल इज काउंटेबल. सो देयर आरेंट मैनी होटल्स इन दिस टाउन. नाउ वी हैवंट गॉट मच पेट्रोल. पेट्रोल लिक्विड है तो अनकाउंटेबल नाउन है. मच यूज होगा वर्ड. वर देयर मैनी पीपल इन द ट्रेन. वर देयर मैनी पीपल इन द ट्रेन. ट्रेन में चाहे जितने भी लोग हों लेकिन काउंटेबल है. सो मैनी यूज होगा. डिड मैनी स्टूडेंट्स फेल इन द एग्जाम. हाउ मैनी स्टूडेंट्स फेल इन द एग्जाम. डिड मैनी स्टूडेंट्स, क्या बहुत सारे स्टूडेंट्स एग्जाम में फेल हुए हैं. डिड मैनी स्टूडेंट्स फेल इन द एग्जाम. सो यहाँ पे यूज होगा मैनी. Now D exercise on page 32 is write P if the list shows proper nouns, write C if the list shows common nouns. Now the first one is, now they are the names of games, baseball, basketball, football. So obviously proper nouns are written in capitals. So this one is common noun. The first one is common noun. So write C for common noun. Now the second one is Peshawar, Swat, Karachi. They are the names of cities. So proper hai P aur capital se likhe jayenge. So write P. The third one is April, July, September. So April, July or September jo hai proper nouns hai, names of months hai obviously. So we write it with capitals. So you have to write P for this. The fourth one is aunts, uncles, cousins, names of relations hai. So ye obviously common hai. Or we do not write it with capitals. So common hai. Now the names of days. Friday, Monday, Wednesday, Wednesday. So proper hai. Okay, so we write it with capitals. The E one is match the words on the left with the words on the right to make compound nouns. Now, तो हमने मैच करने हैं. प्रीवियसली भी एक्सरसाइजेज में हमने नाउ मैच द वर्ड्स ऑन द लेफ्ट विद द वर्ड्स ऑन द राइट टू मेक कंपाउंड नाउन्स. नाउ द फर्स्ट वन इज बुक. सो बुक शेल्फ. सो सेकेंड कॉलम में जो वर्ड है शेल्फ, थर्ड नंबर वर्ड शेल्फ, बुक शेल्फ. कपबोर्ड, कबर्ड जो होता है अलमारी. कबर्ड, कपबोर्ड, कप और बी ओ ए आर डी बोर्ड सेकेंड वो उसके साथ मैच करें. आफ्टर और नून. आफ्टर नून. होम वर्क, होम और वर्क ऊपर है उसके साथ उसको मैच करें. ब्रेकफास्ट,
को ब्रेकफास्ट ब्रेकफास्ट नाश्ता जो होता है ब्रेकफास्ट, बर्थडे बर्थडे. ओके नाउ दिस वन इज इजी डन गुड. सो नाउ एफ नंबर एक्सरसाइज, मैच द मैस्कुलिन विद द फेमिनिन नाउन्स. नाउ ग्रूम ब्राइड, दुल्हा दुल्हन ग्रूम ब्राइड. नाउ बॉय गर्ल इजी, हीरो हीरोइन वेरी इजी, सर मैडम इजी. ऑलरेडी वी हैव डन दीज वर्ड्स सिमिलर वर्ड्स इन द प्रीवियस एक्सरसाइज एंड सर मैडम. ओके नाउ सो दिस वन इज डन वेरी इजीली. नाउ एक्सरसाइज जी, द लास्ट एक्सरसाइज ऑफ द यूनिट इज ऑन पेज 32. सेलेक्ट द करेक्ट नंबर नाउन इन द फॉलोइंग सेंटेंसेस. आप लोगों ने अब इस सेंटेंस के लिए प्रॉपर आप लोगों ने देखना है कि सिंगुलर नाउन यूज़ होगा कि प्लूरल नाउन यूज़ होगा. ओके ब्रैकेट्स में आपके लिए बहुत नाउन्स गिवन है, सिंगुलर एंड प्लूरल. सो यू हैव टू चूज द करेक्ट वन. द फर्स्ट वन इज हाउ मैनी बनाना बनानाज वुड यू लाइक. तो आप लोगों ने यहाँ पे देखना है हाउ मैनी, तो मैनी वर्ड यूज़ हुआ है और मैनी के लिए क्या यूज़ होगा, प्लूरल बनानाज. बनानाज यूज़ होगा क्योंकि काउंटेबल है. हाउ मैनी बनानाज, हाउ मैनी बनाना नहीं, हाउ मैनी बनानाज वुड यू लाइक. सेकेंड वन इज ऑल हर ड्रेस ड्रेसेज आर ब्यूटिफुल. ऑल वर्ड यूज हुआ है ऑल, ऑल हर ड्रेसेज उसकी सारी ड्रेसेज, उसकी सारी ड्रेस नहीं, उसकी सारी ड्रेसेज आर ब्यूटिफुल. ड्रेसेज आर ब्यूटिफुल, तो ऑल के साथ जो है वो प्लूरल ड्रेसेज आएगा. ओके नाउ गुड. द थर्ड वन इज दिस दिस, ये सिंगुलर के लिए यूज होता है दिस. दिस का प्लूरल दीज है. सो दिस बिस्किट बिस्किट्स इजेंट स्वीट. दिस बिस्किट इजेंट स्वीट, ये बिस्किट जो है ये स्वीट मीठा नहीं है. द फोर्थ वन, देयर इज सम ब्रेड. ब्रेड आपका क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है. ब्रेड का ब्रेड्स नहीं होगा, ब्रेड होगा. देयर इज सम ब्रेड ऑन द टेबल. देयर इज सम इज है तो ब्रेड यूज होगा ऑन द टेबल. सो फिफ्थ वन इज पुट सम सॉल्ट और सॉल्ट्स. सो सॉल्ट का जो है, सॉल्ट जो है वो अनकाउंटेबल नाउन है, उसका प्लूरल नहीं है, सॉल्ट्स नहीं यूज होगा. पुट सम सॉल्ट इन योर सूप. ओके सो दिस इज हाउ यू हैव टू डू इट. ओके Now all the exercise I have done in the video and you can see that I have done it. So you can do it similarly. You can do it, do it in your books with pencils. Okay. Now, okay. Give time to your studies and inshallah, we will continue in the next lesson and start the new lesson in the coming video. Okay class 5th, this is enough for today. We have finished the exercise and take care of yourselves. Allah Hafiz. Assalamu alaikum.